नमस्कार, मैं आशु परिहार। सभी मेरे भाई और बहन जहाँ पर भी हो आ जाइए। मैं आपकी बहन आशु परिहार आपके समक्ष आ चुकी हूँ। जैसे कि आप सभी लोगों को पता है, जैसे ही घड़ी में शनिवार के दिन 8 बजते हैं, मैं आशु परिहार आप लोगों की समक्ष उपस्थित हो जाती हूँ अपना एक छोटा सा कार्यक्रम लेके, जिसका नाम होता है घर में है घरेलू दवा घर। तो शनिवार हो चुका है, शनिवार है, आज 8 बज चुके हैं। तो आज मैं आपके लिए एक छोटा सा कार्यक्रम लेकर आई हूँ जिसका नाम है घर में है घरेलू दवा घर। आज का विषय है सर्दी, खांसी, जुकाम। अगर आप लोग भी इनमें से किसी बीमारी से पीड़ित हैं, सर्दी हो गई, खांसी हो गई, जुकाम हो गई, जो भी लोग मेरे से जुड़ते जाए सभी को जय हिंद, जय श्री राम, वंदे मातरम। आज का विषय जैसे कि पता है आप सभी लोगों को, मैंने मेंशन कर रखा ऊपर। आज का विषय है सर्दी, खांसी, जुकाम। अगर आप भी सर्दी, खांसी, जुकाम से पीड़ित हैं तो सबसे पहले मेरी आपको एडवाइस है कि ये छोटे छोटे रोग हैं, ये तीव्र रोग हैं, इनके लिए आपको डॉक्टर के पास जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि मैं शनिवार को रात को 8 बजे लाइव आती हूँ। 15 मिनट में आपको एक मुद्दे के ऊपर डिस्कस करती हूँ, एक टॉपिक के ऊपर डिस्कस करती हूँ, और 15 मिनट के बाद मैं आप सभी लोगों के क्वेश्चंस लेती हूँ। मैं आप सभी लोगों के क्वेश्चंस लूंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपको सर्दी, खांसी, जुकाम के बारे में बता देती हूँ, क्योंकि कभी न कभी जीवन में सबको सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी समस्याएं आम है। जब भी मौसम बदलता है सर्दी, खांसी, जुकाम हो जाता है। जब भी मौसम चेंज होता है, सर्दी से गर्मी आती है या फिर गर्मी से सर्दी आती है, सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या आम हो जाती है। तो अगर आप भी इनमें से किसी बीमारी से पीड़ित हैं तो सबसे पहले मेरा आपसे अनुरोध है कि आप किसी भी डॉक्टर के पास ना जाएं, क्योंकि सर्दी, खांसी, जुकाम की एलोपैथी दवाइयां है तो सही बहुत, लेकिन वो आपके जुकाम को, आपकी सर्दी को आपके शरीर के अंदर ही छोड़ देती है। मतलब जब आपको कफ बनता है, बलगम बनता है, तो जो एलोपैथी दवाइयां देते हैं वो क्या काम करते हैं, हमारे कफ को सुखा देते हैं, और हमारा कफ शरीर के जिस भी हिस्से में सूख जाता है वहाँ पे माइग्रेन की समस्या हो सकती है, नसें की ब्लॉकेज हो सकती है, आदि बहुत सारी समस्या हो सकती हैं। तो ये सर्दी, खांसी, जुकाम की जो समस्या है, इसके लिए आप डॉक्टरों के पास ना जाकर आपके घर में ही इलाज उपलब्ध होता है, जिसमें आप 1 या 2 या 3 दिन के बाद ही अपना सर्दी है, आपको खांसी है, आपको जुकाम है, इससे निजात पा सकते हो। अगर आप रेगुलर योगा करते हो, योग अभ्यास करते हो, प्राणायाम करते हो, सटकर्म करते हो, तो डेफिनेटली आपको ये सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या होगी ही नहीं। और अगर आपको हो भी गई है तो आपको मैं बताऊंगी कुछ घरेलू नुस्खे, जिसके जरिए आप अपनी सर्दी, खांसी, जुकाम एकदम सही कर सकते हो। तो सबसे पहले जब भी आपको सर्दी, खांसी, जुकाम हो गया है, सबसे पहले जो भी आपको सर्दी, खांसी, जुकाम हो गया, आप फ्रिज का पानी बंद कर दीजिए। वैसे भी बोला जाता है कि फ्रिज का पानी हमारे रोगों को जन्म देता है। तो आपको अगर सर्दी, खांसी, जुकाम हो गया है तो आप गुनगुने पानी का सेवन चालू कर दीजिए और फ्रिज का पानी बंद कर दीजिए। जब भी पीजिए गुनगुना पानी पीजिए, क्योंकि गुनगुना जो पानी होता है वो आपके कफ को सुखाता है, वो आपके कफ को अंदर से खत्म करता है, वो आपके डाइजेस्ट सिस्टम को अच्छा करता है, वो आपके फेस पे ग्लो लेके आता है। ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो आपको गुनगुने पानी से प्राप्त हो सकती हैं। तो अगर आपको सर्दी, खांसी, जुकाम हो गया, आप गुनगुने पानी का सेवन करना चालू कर दीजिए। सबसे पहले मैं आपको योग अभ्यास बता देती हूँ कि आपको कौन कौन से योग अभ्यास करने हैं। सर्दी, खांसी, जुकाम में आपको करना है भस्त्रिका, सूर्य भेदी प्राणायाम। अब ये भस्त्रिका और सूर्य भेदी प्राणायाम कैसे करते हैं, इसके लिए आपको गूगल देखना पड़ेगा, क्योंकि मैं यहाँ पे बैठ के आपको बता नहीं सकती हूँ। कपालभाति सटकर्म करना है, जल नीति करनी है, सूत्र नीति करनी है, उज्जाई प्राणायाम करना है और सूर्य भेदी प्राणायाम करना है। सूर्य भेदी क्या होगा, वो आपके कफ को अंदर से खत्म करेगा। सूर्य भेदी प्राणायाम मैं आपको यहाँ पे सिंपल सा करके बता सकती हूँ। आपको सीधे नाक से ही सांस लेनी है और सीधे नाक से ही सांस छोड़नी है। आपको सीधे नाक से ही सांस लेनी है और केवल सीधे नाक से ही सांस छोड़नी है। इसे सूर्य भेदी प्राणायाम बोलते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कुछ घरेलू इलाज। आप कुछ घरेलू इलाज के जरिए अपनी सर्दी, खांसी, जुकाम को काबू कर सकते हो। अगर आपको खांसी है और वो 1 दिन में, 2 दिन में, 3 दिन में, 4 दिन में सही नहीं हो रही है, तो आपको हल्दी लेनी है। हल्दी को तवे पे हल्का सा फ्राई करना है
और उसके बाद अपना मुंह, आपका मुंह जितना बड़ा खुल सकता है अपना मुंह खोलिए और उस हल्दी को आपके गले तक यहाँ पर रखने की कोशिश कीजिए। और उसके बाद रात के समय करना है ये, और उसके बाद आप सो जाइए। आप देखोगे सुबह तक आपकी जो खांसी है उसमें 90% तक आराम मिल जाएगा, 90% तक आराम मिल जाएगा। अगर आपकी छाती पे कफ जमा हो गया है, अगर आपके गले में कफ जमा हो गया है, तो आप कैसे करके इन चीजों से निपट सकते हैं। आपको क्या करना है, सरसों का तेल लेना है। सरसों के तेल में आपको अजवाइन डालना है, काला नमक डालना है और लहसुन डालना है। ध्यान रखिए, सरसों के तेल में अजवाइन, काला नमक या फिर सेंधा नमक भी डाल सकते हैं आप। सेंधा नमक, अजवाइन और लहसुन डालना है और उसको गर्म कर लेना है। और रात को उसकी मालिश अपनी छाती पे करनी है, अपनी गर्दन पे करनी है और अपनी कमर में करनी है, जिससे जो आपका कफ है वो लैट्रिन के रास्ते बाहर निकल आएगा। आप कोशिश कीजिए कि ज्यादा से ज्यादा कफ आपके शरीर से बाहर निकले। अब कफ को बाहर निकालने के लिए क्या क्या कर सकते हैं वही मैं आपको बता रही हूँ। कफ को निकालने के लिए एक तो आप सरसों के तेल में अजवाइन, लहसुन और सेंधा नमक डाल के गर्म करने के बाद रात को सोते वक्त अपने छाती की मालिश करें, अपने गर्दन की मालिश करें और अपनी कमर की मालिश करें। आपका जो कफ है वो लैट्रिन के रास्ते आराम से इजीली बाहर निकल आता है। दूसरा मैं आपको इलाज बता रही हूँ कि आप अपना कफ जो छाती पे जमा हुआ है, जुकाम में जो आपको कफ बनता है, आपका जो बलगम बनता है, वो कैसे दूर कर सकते हैं। आपको करना क्या है, स्टीम लेनी है, मतलब भाप लेनी है। लेकिन भाप में आप लोग क्या करते हैं, विक्स डाल लेते हैं। कोई लोग विक्स डालते हैं, कोई लोग खाली ले लेते हैं। आपको क्या करना है, एक चुटकी या फिर एक आधा चम्मच हल्दी डालनी है और पानी गरम करना है। आधा चम्मच हल्दी डाल के आप पानी को गरम कीजिए और उसके बाद आप भाप लीजिए। उसके बाद अगर आप भाप लोगे तो आपका जो कफ है वो आपके मुंह के रास्ते से सारा का सारा बाहर निकल आएगा। अगर बच्चों को सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या हो गई है, वो बच्चे जो 1 या 2 साल के हैं, तो उनको आप लहसुन की माला पहना सकते हो। अगर आप उन्हें लहसुन की माला पहनाओगे तो उनको सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या से बहुत जल्दी से जल्दी आराम मिलेगा। आप अदरक की चाय पी सकते हो। अब दूध वाली चाय नहीं पीनी है आपको क्या करना है, अदरक लेना है, अदरक को छोटे पीसेस में काटना है, काली मिर्च लेनी है, उसको कूट लेना है और उसमें शहद मिला देना है। अदरक, काली मिर्च और शहद को तीनों को मिलाकर उसको चाटिए। उससे आपकी सर्दी हो गई, खांसी हो गई, बलगम हो गया, इससे आपको काफी हद तक आराम मिल जाएगा। आपको बताती हूँ, सौंठ जो होती है, सौंठ होगी, काली मिर्च होगी, उसको खाने से भी आपको जो सर्दी, खांसी, जुकाम होता है उसमें भी काफी हद तक आराम मिल जाएगा। लेकिन आपको कोशिश करनी है कि एलोपैथी दवाइयों से बचें, क्योंकि अगर आपने एलोपैथी दवाइयां ली सर्दी, खांसी के टाइम पे, तो वह आपका जो बलगम होता है उसको आपके शरीर के अंदर ही, जो भी आपका बलगम होता है उसको शरीर के अंदर ही रुका देती है, जिससे हमें माइग्रेन की समस्या हो जाती है, नसिस ब्लॉकेज की समस्या हो जाती है। और एक सिंपल सा उपाय जो मैं आपको बता रही हूँ, आपको लौंग लेनी है। लौंग को चूसते चूसते रात को सो जाइए। आपको किसी भी प्रकार की सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या नहीं होगी। अगर आपको लौंग चूसने में कड़वी लग रही है तो आप 4-5 लौंग पानी में डालिए, उस पानी को गर्म कीजिए और उसकी चाय पी लीजिए। केवल 4-5 लौंग आपको पानी में डालना है, उस पानी को आपको गर्म करना है और उसके बाद आपको वो सिप सिप करके पी जाना है। इससे आपके सर्दी, खांसी, जुकाम की जो भी समस्या है वो सही हो जाएगी। अगर आपको नजला है तो आपको जल नीति और सूत नीति करना ही पड़ेगा। और जल नीति, सूत नीति करने के लिए आपको गूगल पे देखना पड़ेगा कि जल नीति, सूत नीति क्या होती है, या फिर आपको मेरे पास आना पड़ेगा। मैं आपको बताऊंगी कि जल नीति, सूत नीति क्या होती है। और जल नीति, सूत नीति करने के बाद कपालभाति बहुत अच्छी तरीके से करनी है। ये षटक्रम में आता है, योग के षटक्रम में जल नीति और सूत नीति क्या होती है, वो योग के षटक्रम में आती है। वो मैं बताऊंगी आपको कि क्या होती है। उससे आपको नजले की समस्या हो गई, कफ की समस्या हो गई, नाक की जो ब्लॉकेज होती है उसकी समस्या होगी, उससे बहुत जल्दी आराम मिल जाएगा। आप लोग क्या करते हैं, जब आपकी नाक बंद हो जाती है तो फिर एक एलोपैथी दवाई आती है जिसको आप सूंघते हैं, यही करते हैं, जिससे आपकी नाक की ब्लॉकेज खुल जाती है। एक काली हल्दी होती है, आप किसी भी पंसारी की दुकान पे जाएंगे आपको आसानी से मिल जाएगी काली हल्दी। आप उससे कीजिए कि हमें काली हल्दी दीजिए और काली हल्दी को थोड़ा सा काटना है और उसको चूसिए, खाना खाने के बाद उसको चूसिए। लेकिन कोई भी ये इलाज बताने का पानी नहीं पीना, जैसे कि हल्दी चूस रहे हो
उसके बाद पानी नहीं पीना है। हल्दी, काली हल्दी को चूसिए, जिससे आपके कफ हो गया, आपकी नाक की जो ब्लॉकेज हो गई, आपके बलगम बनने की जो समस्या हो गई, उससे बहुत जल्दी आपको निजात मिल जाता है। और अभी जैसे कि मौसम बदल रहा है, तो मेरे ख्याल से सभी लोग इस बीमारी से ग्रस्त हैं। किसी को खांसी की समस्या है, किसी को सर्दी की समस्या है, किसी को बलगम बहुत ज्यादा बन रहा है, किसी को जुकाम बहुत ज्यादा हो रहा है। तो मेरे लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो थी। अगर आप चाहो तो जो जीरा होता है, केवल जीरे को भी खा सकते हो। अगर आप जीरे को खाओगे तो डेफिनेटली आपके जो जीरा होता है, जीरे को चबाइए। जीरे को चबाने से भी आपकी सर्दी खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलेगा। या फिर आप जीरे की चाय बना सकते हैं। आप गर्म पानी में जीरा डालिए और उसकी चाय का सेवन कीजिए, जिससे भी आपकी सर्दी खांसी से बहुत ज्यादा आराम मिल जाता है। अब मैं आपके क्वेश्चंस लेती हूँ, क्योंकि ये बताना बहुत जरूरी था कि सर्दी खांसी जुकाम होता क्यों है। क्योंकि जब हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे टॉक्सिन हो जाते हैं, उनको निकालने के लिए, बॉडी के अंदर बहुत सारी टॉक्सिन हो जाते हैं, तो उनको निकालने के लिए हमारे तीव्र रोग उत्पन्न होते हैं, जैसे कि बहुत ज्यादा बुखार होना, सर्दी होना, खांसी होना। तो इनसे घबराने की जरूरत नहीं है। ये तीव्र रोग है, ये हमारे अंदर से, बॉडी के अंदर से टॉक्सिन निकाल के चले जाते हैं। तो इनके लिए कोई एलोपैथी दवाई मत कराइए। 1 या 2 या 3 दिन तक, जुकाम वैसे भी 3 दिन में सही हो जाता है। 3 दिन तक आप इसका केवल घरेलू इलाज कीजिए कि सर्दी में क्या करें, जुकाम में क्या करें। अदरक की चाय पीजिए, जीरे की चाय पीजिए, सौंठ की चाय पीजिए, अदरक को मुंह में चूसिए। लेकिन हाँ, ध्यान रखिए कि आप काली हल्दी का सेवन करें, इसमें जो बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा कारगर है। अब मैं आप लोगों के क्वेश्चंस लेती हूँ, लेकिन आप लोगों से एक अनुरोध करना चाहूंगी कि वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर करते चलें, क्योंकि अभी मौसम बदल रहा है और अभी इस बीमारी से हजारों लोग पीड़ित हैं और डॉक्टरों की चांदी हो रही है। और हमारा उद्देश्य है कि हर घर में हम घरेलू दवा पहुंचा सके, हर घर में हम एलोपैथी का बहिष्कार कर सके, हर घर में अपना एक खुद का डॉक्टर बना सके, क्योंकि हमारे घर के अंदर ही बहुत सारी चीजें हैं जिससे हम अपनी बीमारी खुद ठीक कर सकते हैं। आप लोग जानते हो, किशमिश से भी आपकी खांसी सही होती है। अगर आप 5 किशमिश सुबह सुबह खाली पेट खाओगे तो भी आपको सर्दी खांसी से आराम मिलेगा। अगर आप हल्दी रात को केवल गले पे रख के सो जाते हो तो भी आपको सर्दी खांसी से बहुत ज्यादा आराम मिलेगा। अगर आप चूना दाल में मिला के खाते हो तो भी आपको सर्दी खांसी से बहुत ज्यादा आराम मिलेगा। अब मैं आप लोगों के क्वेश्चंस लेती हूँ और आप लोगों के क्वेश्चंस, टॉक्सिन क्या होते हैं दीदी राजी? टॉक्सिन जो होते हैं हमारी बॉडी की गंदगी होती है, हमारी जैसे कि प्रदूषण से हमारी बॉडी में गंदगी चली गई है, श्वास लेने से आजकल इतनी प्रदूषित वायु है, उससे हमारी बॉडी में गंदगी चली गई है। हमारी बॉडी की गंदगी होती है, वो टॉक्सिन होते हैं। अब मैं आप लोगों के क्वेश्चन से, दीदी चेस्ट में पेन होता है और खांसी भी होती है। अगर आपके चेस्ट में पेन हो रहा है और आपको खांसी भी है और आपको बलगम भी आ रहा है, तो सबसे पहले आप कोशिश कीजिए कि रात को सरसों के तेल में अजवाइन डालिए, लहसुन डालिए, अजवाइन, लहसुन, सेंधा नमक डालिए, उसको आंच पे हल्का सा गुनगुना कर लीजिए। अपनी छाती पे लगाइए, अपनी गर्दन पे लगाइए, अपनी कमर पे लगाइए। पीछे आपका जो एक कफ है वो लैट्रिन के रस से बाहर निकल जाएगा। रात को आपको हल्दी अपने गले में रख के सो जानी है, उसके बाद पानी नहीं पीना है। इससे भी आपकी जो छाती में दर्द की समस्या है, आपकी जो खांसी है, उससे आराम मिलेगा। लेकिन हाँ, अगर 3 हफ्ते से या फिर 3 वीक से ज्यादा खांसी हो गई है और आपका जुकाम सही नहीं होके आ रहा है, तो एक बार प्लीज एक्सरे जाकर जरूर करा लीजिए और अपने बलगम की जांच जरूर करा लीजिए, जिससे आपको पता चल जाएगा, आपका डाउट भी क्लियर हो जाएगा। क्योंकि मैं भी, आपको ज्यादा से ज्यादा एक्सरा भी नहीं कराना होता है, क्योंकि जो एक्सरा के साइड इफेक्ट होते हैं, कम से कम 1 साल में बॉडी रिकवर कर पाती है उसका। एक्सरे की जो भी एक्सरा जब हम करते हैं तो बहुत सारी उसमें से किरणें निकलती हैं, बॉडी में हानि भी होती है उससे, तो ज्यादा एक्सरा भी नहीं कराना चाहिए। हमारी बॉडी 1 साल में रिकवर कर पाती है उस एक्सरे को। गले में दर्द होता है, उसके लिए क्या करें? अगर आपके गले में दर्द हो रहा है तो आप रात को 2 लौंगे आराम से चूसते चूसते सो जाइए। दीदी यूरिक एसिड का घरेलू उपाय, अगर आपका यूरिक एसिड बढ़ गया है तो आप शाम का खाना बंद कीजिए। सबसे पहले घर पे सेंधा नमक यूज कीजिए, शाम का खाना बंद कीजिए और साथ ही के साथ सुबह सुबह तो खाली पेट लहसुन खाइए, जिससे आपके यूरिक एसिड की समस्या जल्दी से जल्दी सही हो जाएगी। यूरिक एसिड, चेहरे पे फोड़ी फुंसी हो रही है, क्या करें? अगर आपके चेहरे पे फोड़ी फुंसी हो गई है तो मैंने एक पूरा वीडियो बनाया था
कि हमारे चेहरे पे अगर फोड़ा हो गया है, फुंसी हो गई है, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं। पूरा वीडियो बनाया था लेकिन फिर भी बता देती हूँ मैं। अगर आपके चेहरे पे फोड़ी फुंसी हो गई है तो सुपारी को घिसिए और उस पे लगा लीजिए। और यहाँ पे फोड़े फुंसी हो गई है, वहाँ पे रात को आप कोलगेट भी लगा सकते हैं, या फिर बाबा रामदेव का जो भी कोलगेट आता है वो उस जगह पे लगा सकते हैं। वो आपका वहीं पे बिठा देगा, आपका फोड़ा फुंसी आपको वहीं पे बिठा देगा। दीदी अच्छा, कल मेरे पास किसी का मैसेज आया था, दीदी दांत बहुत काले हो गए, क्या करें। अगर आपके दांतों में दर्द है और आपके दांत काले भी हो गए हैं तो डॉक्टर आपको क्या कहेंगे, 800 रुपए की फीस बताएंगे और दांतों की सफाई के लिए। आपको उतना खर्चा करने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैं आपको बताती हूँ आपके सबसे पहले मुंह की स्मेल कैसे जाएगी। आप फिटकरी के पानी से कुल्ला कीजिए, उससे क्या होता है, आपके मुंह में जो स्मेल आती है वो चली जाएगी। लौंग चूसिए, इससे आपके मुंह के जितने भी एंजाइम है वो सारे, मतलब लौंग चूसिए जिससे आपके मुंह की जो गंदगी है वो सारी खत्म हो जाएगी। और उसके बाद एक मैं आपको कोलगेट बनाना सिखा रही हूँ जिससे आपके दांत मजबूत भी होंगे। अगर आपके दांतों में कीड़ा लगा हुआ है तो वो भी सही होगा, और अगर आपके दांत पीले पड़ गए हैं तो वो भी सही होंगे। कोलगेट बताती हूँ, नींबू सबके घरों में आता है, हर वीडियो में बताती हूँ मैं कि नींबू सबके घरों में मिलता है। आपको नींबू लेना है, सुखाना है उसे, नींबू का छिलके को सुखाना है, उसको फिर मिक्सी में पीस लेना है और उसमें आपको कुछ लौंगे भी डालनी है अच्छा बनाने के लिए और टेस्टी बनाने के लिए। आप उसमें लौंग के साथ साथ सुपारी भी डाल सकते हैं, सुपारी के साथ साथ आप उसमें इलायची भी डाल सकते हैं, और उसके बाद उसमें सेंधा नमक डालिए और सरसों का तेल। आपका टूथपेस्ट घर पे ही बनके तैयार हो गया, आप उससे पेस्ट कीजिए। इससे आपके दांतों की और आपके मुंह की जितनी भी समस्याएं हैं वो सारी की सारी समाप्त हो जाएगी। पैरों में दर्द होता है, अंकित सैनी, मुझे आपने ये नहीं बताया कि पैरों के किस हिस्से में दर्द होता है। अब मैं आपको कैसे बताऊं। सर दर्द होता है, अगर आपके सर में दर्द होता है तो एक केला लीजिए, केले को बीच में से फाड़िए और उसे सुबह सुबह खाली पेट खाना है। अगर आपका गैस का दर्द है तो वो खत्म हो जाएगा। केले को सुबह सुबह बीच में से फाड़िए, अगर आपका, और उसमें काला नमक डालिए और उसे खाइए। आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि पूरा मैसेज लिख के भेजिए, छोटा मैसेज लिख के भेजिए, क्योंकि मेरे को पढ़ने में भी आसानी हो और मैं पूरा समझ पाऊं कि आप क्या बोलना चाहते हो। जैसे कि जो हमारे सिर में दर्द होता है वो माइग्रेन की वजह से भी होता है, आईसाइड वीक की वजह से भी होता है, गैस की वजह से भी होता है, और सर्वाइकल की वजह से भी आजकल सिर में दर्द होने लग गया है। तो आप पूरा मैसेज लिखिए कि सिर में कहाँ पे दर्द है, पैर में कहाँ पे दर्द है, तभी तो मैं आपकी बात पढ़ पाऊंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं। टांग में दर्द होता है, भैया टांग में किस जगह दर्द होता है मुझे नहीं समझ आया, आप बताओगे तभी तो मैं बताऊंगी कि टांग में किस जगह दर्द है आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। किसी ने मुझसे पूछा था कि दीदी पीलिया की कोई दवाई बताइए। पीलिया की कोई एलोपैथी दवाई नहीं है, आप प्लीज एलोपैथी डॉक्टरों के पास जाके अपने पैसे खर्च मत कीजिए। पीलिया के लिए अगर आप एलोपैथी डॉक्टरों के पास जाते हो तो आपके पैसे खर्च होंगे और कुछ भी नहीं होगा। वो केवल आपको क्या करेंगे, वो केवल आपको केवल ग्लूकोज ही चढ़ाते रहेंगे बस। बाकी पीलिया को आप, अगर कोई पीलिया झाड़ता है तो पीलिया को झड़वा लीजिए। पीलिया की बहुत सारी आयुर्वेदिक दवाइयां भी आती हैं। और अपना लीवर मजबूत रखिए, अगर आपका लीवर मजबूत होगा तो डेफिनेटली आपको पीलिया नहीं होगा। लीवर को मजबूत रखने के लिए मूली का सेवन कीजिए और विटामिन सी का जितना ज्यादा सेवन कर सकते हैं उतना ज्यादा विटामिन सी का सेवन कीजिए। हड्डी में दर्द होता है, अंकित सैनी, अगर आपकी हड्डी में दर्द होता है तो बॉडी में कैल्शियम की कमी हो रही है, एक बार अपना कैल्शियम चेक करा लीजिए। अगर आपकी बॉडी में कैल्शियम की कमी है तो चूने का सेवन कीजिए, एक गेहूं के दाने के बराबर चूना। अगर आप एक गेहूं के दाने के बराबर चूना खाते हैं तो आप बहुत 75% बीमारियों से बच सकते हैं। ब्लड कम ही है, अच्छा शरीर में खून की कमी है तो फिर आप चने खाइए। चने के साथ साथ आपको खाना है गुड़। चने और गुड़ खाएंगे तो डेफिनेटली आपका जो खून है वो बहुत जल्दी बनता रहेगा। बाल झड़ रहे हैं उसके लिए क्या करें, हर बार मैं बताती हूँ कि अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो घर में कलौंजी का ऑयल बनाइए, कलौंजी का सिर पे सेवन कीजिए, कलौंजी सुबह सुबह खाइए, कलौंजी का शैम्पू यूज कीजिए, कलौंजी का साबुन यूज कीजिए। कलौंजी जो होती है वो हमारे बालों के लिए बहुत अच्छी होती है। आप 1 हफ्ते 2 हफ्ते 3 हफ्ते के बाद खुद ही देखोगे कि आपके जो बाल हैं उसमें छोटे छोटे बाल उगने चालू हो गए हैं। लेकिन आपको कलौंजी का सेवन करना है,
कलौंजी का सेवन सुबह सुबह खाली पेट भी कीजिए। कलौंजी का पाउडर बनाइए, उसमें कस्टर्ड ऑयल डालिए, कलौंजी का तेल बनाइए। अगर नहीं बना सकते तो एक ललित स्वामी भैया है, उन्होंने बना रखा है, उनसे मंगा लीजिए। मैंने भी अप्लाई किया है, बहुत ही ज्यादा अच्छा है और काफी ज्यादा यूजफुल है। कलौंजी का साबुन यूज कीजिए। अगर कलौंजी का साबुन आपको आसानी से नहीं मिल रहा तो मंगवा लीजिए, दिल्ली में भी मिलता है, मैंने भी बनाया है घर पे, ललित भाई ने भी बना रखा है, काफी सारे लोगों ने बना रखा है। कलौंजी का साबुन, शैम्पू आप, और सिंपल सा बात कि आप कलौंजी को लेके आइए, कलौंजी को पीसिए, कलौंजी को पीसने के बाद उसमें कस्टर्ड ऑयल डालिए। कलौंजी को पीस के रात को आपको पानी में डुबोना है, इस बात का ध्यान रखना है। उसमें कस्टर्ड ऑयल डालिए और सुबह सुबह अपने बालों में अप्लाई कर लीजिए। नहाने से पहले अगर आप अपने बालों में अप्लाई कर लेंगे, 3 वॉश के बाद 3 बार आप अपने बालों में अप्लाई करेंगे, आपको डेफिनेटली पता चल जाएगा कि आपके बाल झड़ने कम हो गए हैं। मेथी दाना का यूज कीजिए, मेथी दाना भी आपके बाल झड़ने कम करते हैं। अब बाल क्यों झड़ रहे हैं? अगर हमारी बॉडी में प्रोटीन की कमी हो गई है, हमारे बॉडी में पित्त की मात्रा ज्यादा हो गई है, तो हमारे बाल झड़ते हैं। पहले पसीना आने से भी रोकिए, उससे भी हमारे बाल झड़ते हैं। हफ्ते में कम से कम 3 से 4 बार तो अपने हेयर वॉश कीजिए, लेकिन नेचुरल शैम्पू से अपने हेयर को वॉश कीजिए। और साथ ही के साथ अपने बालों में दूध लगाइए, दही लगाइए और दही में नींबू डाल के लगाइए। ये सारे बालों के नुस्खे होते हैं जिससे हमारे बाल झड़ने बंद हो जाते हैं और काफी हद तक हमें आराम मिल जाता है। खाना खाने के बाद पेट में दर्द होता है, खाना खाने के बाद पेट में दर्द होता है तो थोड़ा कम खाना खाया करो, तो खाना खाने के बाद पेट में दर्द नहीं होगा। खाना खाने के बाद अगर आपके पेट में दर्द होता है तो सबसे पहले पानी अवॉइड कीजिए। खाना खाने के बाद आपको पानी नहीं पीना है। थायराइड का ट्रीटमेंट क्या होता है? थायराइड का ट्रीटमेंट धनिया का पानी होता है। सुबह सुबह आप खाली पेट अगर धनिया का पानी पियोगे तो आपका जो थायराइड है वो खत्म हो जाता है। अगर वो जेनेटिक नहीं है तो कम हो जाता है। थायराइड क्या होता है? पहले एक डॉक्टर आपको 25 mg की गोली देंगे, फिर 50 की देंगे, फिर 100 की देंगे। ऐसे ऐसे करते करते थायराइड बढ़ते रहेगा। थायराइड 2 टाइप का होता है, एक सुखाने वाला होता है, एक मोटा करने वाला होता है। जो सुखाने वाला होता है इंसान उसमें पतला होता चला जाता है, जो मोटा करने वाला होता है इंसान उसमें मोटा होता चला जाता है। सुबह सुबह हमें एक खाली पेट गोली खानी होती है। अगर उससे बचना है तो जो ये पॉइंट है, ये वाला जो पॉइंट है, इसको दबाइए, इसको घुमाइए, जैसे भी घुमा सकते हो। ये थायराइड का परमानेंटली ट्रीटमेंट है। अगर आपका थायराइड जेनेटिक नहीं है तो आपका थायराइड 100% खत्म हो जाएगा, लेकिन शर्ते कि वो जेनेटिक नहीं होना चाहिए। कमर दर्द के बारे में मैं पूरी एक वीडियो बता चुकी हूँ, लेकिन एक तेल है जो मैं आपको बनाना सिखा देती हूँ। कमर दर्द का कोई भी इलाज नहीं है, डॉक्टर केवल आपको ऑपरेशन कराने की सलाह देगा और कोई इलाज नहीं है कमर दर्द का। केवल आप योग कीजिए और योग के साथ साथ फिजियोथेरेपी भी करा सकते हो। केवल कमर दर्द का यही इलाज है। एक पॉइंट बता रही हूँ, ये वाला जो पॉइंट है, इसको आप हल्का हल्का रफ कीजिए, जिससे आपके कमर की दर्द की जो समस्या है वो समाप्त हो जाएगी। ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला जो पॉइंट है। शुगर की दवाई बताइए। शुगर की दवाई के लिए आपको मेथी दाना लेके आना पड़ेगा। शुगर की दवाई के लिए आपको लेके आना पड़ेगा मेथी दाना लेके आना पड़ेगा, और साथ में लेके आना पड़ेगा जामुन की गुठली, और आपको लेके आनी पड़ेगी बेल पत्थर के पत्ते। इन तीनों को पीस के चूरन बना लीजिए। खाना खाने से पहले आधा चम्मच खाइए। शुगर अगर जेनेटिक नहीं है तो जड़ से खत्म हो जाएगा, ये इस बात की गारंटी है, क्योंकि ये वाली दवाई गुजरात से लेकर अहमदाबाद से लेकर सूरत तक हर जगह जाती है। मेरी ये दवाई 3 साल से कंटिन्यू जारी है, इसलिए शुगर की दवाई का 100% इलाज है। अगर आप इन तीनों को, इसमें कुछ और भी चीज में मिलाती हूँ, लेकिन आप केवल बस ये 3 ही चीज मिला के बना लोगे तो आपका शुगर अगर जेनेटिक नहीं है तो वो 100% खत्म हो जाएगा। दीदी टीबी का कोई इलाज है तो बताइए। भैया टीबी का इलाज तो केवल एलोपैथी में है, वैसे होम्योपैथी में भी है अगर आप खाओगे तो, लेकिन अगर आप एलोपैथी ट्रीटमेंट कराएं तो काफी ज्यादा अच्छा है। लेकिन हाँ, मैं पहले टीबी के हॉस्पिटल में वर्किंग थी तो मुझे पता है कि टीबी होने के बाद अगर आपने सावधानी नहीं बरती तो टीबी दोबारा भी हो सकती है। टीबी की भी 3 स्टेज होती है, पहली स्टेज, दूसरी स्टेज, तीसरी स्टेज, और टीबी भी 8 प्रकार की होती है। अगर आप सोचते हो कि टीबी केवल फेफड़ों में होती है तो ये आपकी गलत फहमी है। टीबी 8 प्रकार की टीबी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं,
आंखों की कमजोरी को दूर करने के लिए बताइए। अगर आपकी आंखें कमजोर हो गई हैं तो मुंह में पानी भरिए और आंखों में छींटे मारिए। सुबह सुबह का बासा थूक लगाइए, उससे आपकी आंखें बहुत अच्छी हो जाएंगी। आप लोगों से दोबारा से गुजारिश करना चाहूंगी कि वीडियो प्लीज शेयर करते चलें, क्योंकि आपकी एक शेयर लाखों लोगों की दवाइयां बचा सकती है, लाखों लोगों के पैसे बचा सकती है। पाइल्स का इलाज मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि पाइल्स का कौन सा इलाज है। पाइल्स के लिए सबसे पहले कॉन्स्टिपेशन खत्म कीजिए। अगर आपने कब्ज को खत्म कर लिया तो आपका जो पाइल्स है वो 100% खत्म हो जाएगा। दीदी सच में खाना खाने के बाद खाना खाने के बाद दर्द होता है? प्लीज, अगर आपके खाना खाने के बाद पेट में दर्द हो रहा है, आप मुझे बताइए किस एरिया में दर्द हो रहा है आपका खाना खाने के बाद पेट में। और सबसे पहले पानी पीना बंद कीजिए। खाना खाने के 1 घंटे बाद तक पानी नहीं पीना, और खाना खाने के 45 मिनट पहले तक आपको पानी नहीं पीना है। खाना खाने के बाद सौंफ खाइए। खाना खाने के बाद अगर आप सौंफ खाओगे तो डेफिनेटली आपको बहुत ज्यादा आराम मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, छोटे छोटे जुओं का इलाज बताइए। अगर आपके सिर में जुए हो गए हैं तो सिंपल सा इलाज है, प्याज का रस निकालिए, लहसुन का रस निकालिए और अदरक का रस निकालिए। इन तीनों का रस निकालिए और अपने बालों में नहाने से पहले अप्लाई कर लीजिए। 3 दिन तक अगर आप अपने बालों में ये अप्लाई करते हो तो आपके जुए जल्दी से जल्दी खत्म हो जाएंगे। सर में दर्द होता है, अरे सर में दर्द होता है तो केला खाइए, केले को खाइए। केले खाने से आपके सर के दर्द की प्रॉब्लम खत्म हो जाती है। सुबह सुबह खाली पेट अगर आप उसमें काला नमक मिलाकर केला खाते हो तो आपके सर की प्रॉब्लम खत्म हो जाती है। साथ में बादाम रोगन का तेल आप नाक में डालिए। जैसे कि मान लीजिए ये बेड है, इसमें आपको गर्दन नीचे करनी है और बादाम रोगन का तेल डालना है। अगर आप बादाम रोगन का तेल अपने नाक में डालोगे तो जो जल्दी से जल्दी आपकी जो सर दर्द की समस्या है वो खत्म हो जाएगी। एक पॉइंट बता रही हूँ, ये वाला जो पॉइंट होता है इस पॉइंट को हमेशा दबाते रहिए। सर दर्द के लिए पूरे शरीर में आपके कहीं भी दर्द है, पूरे शरीर में कहीं भी दर्द, सबके लिए ये पॉइंट होता है। इस पॉइंट को अगर आप दबाओगे तो किसी भी दर्द की समस्या से निजात पा सकते हो। और एक गर्म पानी, एक अगर आप कहीं भी आपके शरीर में दर्द हो रहा है, कहीं भी आपके शरीर में दर्द हो रहा है तो डेफिनेटली अगर आप गर्म पानी 1 गिलास गर्म पानी सिप सिप करके पियोगे तो आपके शरीर में कहीं भी दर्द हो रहा है उससे आपको निजात मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, स्टोमक कम करने के लिए क्या कर सकते हैं? पेट को कम करने के लिए शाम को 7 बजे के बाद खाना बंद कीजिए। हर वीडियो में बताती हूँ कि अगर आपको अपना पेट कम करना है तो शाम को 7 बजे के बाद खाना कम कर दीजिए और घर पे सेंधा नमक यूज कीजिए। अगर आप खाना नहीं कम कर सकते हैं तो आप कम से कम 7 बजे के बाद नमक तो बंद कर दीजिए। अगर आप शाम को 7 बजे के बाद नमक बंद कर देंगे तो आपका पेट है वो धीरे धीरे करके अंदर चला जाएगा। दीदी सांस लेने में दिक्कत होती है, अगर आपको सांस लेने में दिक्कत होती है तो उसके लिए मैं पूरी एक वीडियो बनाऊंगी जो अस्थमा और दमा पर ही होगी, पूरी वीडियो बनाऊंगी। दीदी गोरे होने का इलाज बताइए। गोरे होने का इलाज मुझे नहीं पता, अगर मेरे को पता था तो मैं ही गोरी हो जाती है आज तक। दीदी सीने में कफ जमा हो जाता है, बाहर कैसे निकाले? अगर आपके सीने में कफ जमा हो जाता है तो मैंने ये पूरी वीडियो बताई है, पूरी वीडियो मैंने ये कफ पे ही बनाई है, सर्दी खांसी जुकाम पर ही बनाई है पूरी वीडियो मैंने। फिर भी एक बार आपको मैं बता देती हूँ। आपको तेल लेना है, तेल में आपको अजवाइन डालनी है, तेल में आपको लहसुन डालना है, तेल में आपको अदरक डालना है। इसको गरम कर लीजिए और हाँ साथ में सेंधा नमक भी डालिए। इसको गरम करने के बाद छाती पे लगाइए, कमर पे लगाइए। सुबह आपका जो कफ है वो लैट्रिन में रास्ते निकल जाएगा। भाप लीजिए, भाप लेते वक्त आपको उस भाप में हल्दी डालनी है और हल्दी डाल के भाप लीजिए और आपका कफ मुंह के रास्ते निकल जाएगा। ज्यादा से ज्यादा कफ निकालने की कोशिश कीजिए। अगर कफ आपकी छाती में रह गया तो दमा कर सकता है, छाती पे रह गया तो दमा की प्रॉब्लम हो सकती है, कफ आपकी छाती पे रह गया तो अस्थमा की प्रॉब्लम हो सकती है। और कफ आपके शरीर में कहीं भी सूख गया तो कहीं भी आपके शरीर में कफ अगर सूख गया तो उस जगह पे नस भी ब्लॉक हो सकती है। तो ज्यादा से ज्यादा ब्लड प्रेशर, हाई ब्लड प्रेशर, अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है तो नमक पे कंट्रोल कीजिए, सेंधा नमक का यूज कीजिए, नमक के कंट्रोल कीजिए। और साथ ही के साथ आपको जो सुपारी होती है उसको चबाइए और सुपारी के साथ साथ आपको लौंग चबाइए। सुपारी के साथ साथ आपको लौंग नहीं, सॉरी लौंग के सुपारी के साथ साथ आपको क्या कहते हैं उसे, इलायची चबानी है सुपारी के साथ है, जिससे आपके हाई ब्लड प्रेशर में काफी ज्यादा कंट्रोल मिलेगा। और साथ सबसे पहले नमक बंद कर दीजिए। अगर नमक है, थकावट को दूर करने का इलाज रही। अगर आपको थकावट हो गई है घर पे आइए,
पानी को गुनगुना कीजिए, पानी में नमक डालिए और उससे नहा लीजिए। आपकी थकावट दूर हो जाएगी, 90% थकावट दूर हो जाएगी। लंबाई कैसे बढ़ा सकते हैं? लंबाई बढ़ाने के लिए शतावरी का चूर्ण जो होता है और अश्वगंधा का चूर्ण जो होता है और ऊँटनी के दूध का पाउडर अगर आपको कहीं से मिल जाता है तो वो लीजिए और उन तीनों को मिक्स कीजिए। और मिक्स करने के बाद आपको वो तीनों दूध के साथ लेने हैं और जिससे आपके इस चीज में काफी ज्यादा आराम मिल जाएगा हाइट बढ़ाने में। और हाइट बढ़ाने के 12 आसन होते हैं, वो आप नेट पे देखिए, जंप कीजिए, पंजों पे जंप करोगे तो हाइट बहुत ज्यादा हो जाएगी। केमिकल की कमी है, अगर आप कैल्शियम की कमी है, सॉरी, अगर आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है तो चूना क्यों नहीं लेते हो? चूना से अच्छा कैल्शियम किसी में भी नहीं है। लेकिन ध्यान रखना है कि आपके शरीर में पथरी नहीं होनी चाहिए। अगर आपके शरीर में पथरी है तो चूना असर नहीं करेगा, आपको पथरी और भी ज्यादा हो जाएगी। आप सुबह सुबह खाली पेट या फिर दाल के साथ, दही के साथ, किसी के साथ भी आप चूना ले सकते हो कैल्शियम की कमी के लिए। और साथ ही के साथ आप ले सकते हो व्हाइट वाले जो तिल हो सकते हैं वो खा सकते हो, सिंगाड़े खा सकते हो, सिंगाड़े का आटा खा सकते हो। इन चीजों में रिच ऑफ कैल्शियम होता है। किडनी के स्टोन के बारे में बताइए, किडनी के स्टोन के बारे में पूरी एक वीडियो बना रखी है। पत्थर काटा एक पत्ते होते हैं, उसका काढ़ा बनाइए। पत्थर काटा एक पत्ते होते हैं, उसका काढ़ा बनाइए, सुबह सुबह खाली पेट पीजिए। 21 दिन में आपकी जो किडनी में स्टोन है वो निकल जाएगा डेफिनेटली। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, पेट कम कैसे करें? मैं बता चुकी हूँ कि पेट कम कैसे करें, पूरी एक मैंने वीडियो बना रखी है। राइट जो नोस्टल है वो बंद हो जाती है। अगर आपकी राइट नोस्टल बंद हो जाती है तो उस टाइम पे आप स्टीम लीजिए, स्टीम में हल्दी डालिए और वो लीजिए, उससे आपके कोल्ड कफ का फायदा होगा। बहुत ज्यादा कोल्ड कफ हो रखा है, अगर आपको बहुत ज्यादा कोल्ड कफ हो रखा है तो इस वीडियो को पूरा देखिए। ये मैंने वीडियो ही पूरी कोल्ड और कफ के लिए ही बना रखी है। कमर दर्द के लिए मैंने पूरी एक वीडियो बना रखी है। आशु बहन के घर में है घरेलू दवाघर करके एक ग्रुप बना हुआ है, एक पेज भी बना हुआ है। उसमें आपको मेरी आगे की 14 वीडियो पूरी की पूरी मिल जाएंगी। उसमें आपको सारा मिल जाएगा, किडनी का स्टोन का मिल जाएगा, आपको हाइट बढ़ाने का मिल जाएगा। पेट की नस में सूजन है, दर्द होता है, अगर आपकी पेट की नस में सूजन है तो मेरे ख्याल से आपकी जो पेट की, तो आप दही का सेवन कीजिए, दही का सेवन कीजिए, साथ में सिकाई कीजिए। और आपको एक पॉइंट बता देती हूँ, ये वाला जो पॉइंट है, इस पॉइंट को खाना खाने से पहले पुश कीजिए। इस पॉइंट को खाना खाने से पहले आपको पुश करना है। इस पॉइंट को गरम गरम पानी का सेवन कीजिए, इससे आपको दिमाग तेज करने का इलाज बताइए। अखरोट जो होते हैं, अखरोट को अगर आप शहद के साथ मिलाकर खाते हो तो दिमाग तेज हो जाता है। माइग्रेन के बारे में बताइए। मकार चैंटिंग करने से माइग्रेन की समस्या दूर हो जाती है। अपना हाथ ऐसे रखना है और मकार चैंटिंग करनी है, ये इससे आपकी माइग्रेन की समस्या दूर हो जाती है। 1 तारीख से मेरा योगा का और आयुर्वेद का कैंप लग रहा है बदायूं में मेरे कमल भैया है और उनके एक मित्र हैं, वो मिला के लगा रहे हैं 1 तारीख से। अगर मेरी बातचीत पूरी कंप्लीट हो गई उनसे तो मैं वहाँ पे योग का गर्ल्स का कॉलेज है, उसमें योग का कैंप लगा रही हूँ, योग का शिविर, और शाम को आयुर्वेद का, मतलब जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि किस इलाज के लिए क्या करना चाहिए। अगर आप लोग बदायूं के आसपास रहते हो तो आप तक मैसेज में पहुंचा दूंगी अपने फेसबुक के जरिए, आप लोग भी आ सकते हो। और ज्यादा से ज्यादा एलोपैथी दवाइयों का बहिष्कार करके और आयुर्वेद और नेचुरोपैथी और योग की तरफ, जो हमारे ऋषि मुनियों की देन है, जो हमारे भारत की देन है, उसका फायदा उठा सकते हैं। तो अगर मेरी बात पूरी कंप्लीट होगी तो मैं 1 तारीख को आपको बदायूं में मिलूंगी। बदायूं में एक गर्ल्स कॉलेज है, एक तो गर्ल्स के लिए योगा का कैंप लग रहा है, उनको आत्मबल मिले उसके लिए योगा का कैंप लग रहा है, गर्ल्स का शक्तिशाली बनाने के लिए योगा का कैंप लग रहा है। अगर आप वहाँ पे रहते हो तो फिर वहां से ज्वाइन कर सकते हो। मेरे फेसबुक पेज पे आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। अब मैं आपको अगले शनिवार को मिलूंगी एक नए टॉपिक के साथ, लेकिन आपसे उम्मीद करूंगी कि आप लोग प्लीज मेरी वीडियो को शेयर करते चलें, जिससे काफी सारे लोगों के पैसे बच जाएं। एलोपैथी दवाइयों में जो उनका पैसा जाता है, 75% एलोपैथी दवाइयाँ भारत में बाहर से आती हैं। दवाइयों का पैसा भारत में बाहर जा रहा है, भारत से बाहर जा रहा है। 75% दवाइयाँ विदेशी होती हैं। हम अपना पैसा विदेश में क्यों भेजें जब हमारे घर में ही बहुत सारी चीजें उपलब्ध हैं जिनसे हम अच्छी से अच्छी चीजें
अच्छी से अच्छी चीज, मतलब कैंसर तक का भी इलाज उपलब्ध है आपकी रसोई में, कैंसर का भी इलाज उपलब्ध है। अब मैं आपसे चाहूंगी इजाजत। जय हिंद, जय श्री राम। अगले शनिवार को मिलूंगी आपसे, तब तक आप प्लीज वीडियो शेयर करते चलें। आंखों का नंबर कैसे हटाएं भैया, सुबह सुबह का बासा थूक लगाइए, आंखों का नंबर हट जाएगा। आप मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय श्री राम। अगर आप बदायूं से हो तो 1 तारीख से लेकर 3 तारीख तक, शायद मैं अगर आपको फेसबुक पे इन्फॉर्म कर दूंगी, 1 तारीख से लेकर 3 तारीख तक मेरा बदायूं में कैंप लग रहा है योगा का और आयुर्वेद का, एक गर्ल्स कॉलेज में। तो मैं आपको फेसबुक पे इन्फॉर्म कर दूंगी, तो आप भी आइए, उसकी जानकारी आप भी लीजिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय श्री राम।